नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर। आप देख रहे हैं डिजिटल सोलो स्टार्ट। इस वीडियो के अंदर मैं Realme 7 Pro ये जो स्मार्टफोन है इसका साउंड टेस्ट करने जा रहा हूँ। लाउडनेस, बीट, वोकल रिकॉर्डिंग, हिंदी सॉन्ग टेस्ट सब कुछ इसके अंदर हम करने वाले हैं, तो वीडियो को देखते रहिए। तो फर्स्ट यहाँ पे हम करने वाले इसका लाउडनेस टेस्ट, बीट टेस्ट, 20, 50 एंड 100% वॉल्यूम पे हम सुन के देखते हैं कैसा लाउडनेस ये हमें सुनने को मिलता है। अब 50%, अब 100% वॉल्यूम। बहुत अच्छी तरीके का लाउडनेस ये पे हमें सुनने को मिल गया। मैक्सिमम 82 तक यहाँ पे चला गया, तो आप समझ सकते हैं कितना लाउडनेस ये पे होता है। बट ऑब्वियसली 20% वॉल्यूम पे थोड़ा सा लो साउंड हमें सुनने को मिल गया, 50% पे अच्छी तरीके का नॉर्मलाइज साउंड एंड 100% पे बहुत ही ज़्यादा लाउडनेस साउंड ये पे हमें सुनने को मिल गया। नेक्स्ट ये पे हम करने वाले इसका वोकल टेस्ट। यूट्यूब पे कोई वीडियो वगैरह देखते हो या मूवी वगैरह देखते हो, उसमें आपको कैसा वोकल क्वालिटी पे आपको सुनने को मिल जाएगा। तो हमारा एक वीडियो यहाँ पे प्ले कर लेते हैं। What are you waiting for? With Express Payments, you don't have to wait for your payment. तो दोस्तों, मैं हूं शेखर। आप देख रहे हैं डिजिटल सोलो स्टार्ट। इस वीडियो के अंदर मैं Realme 7 एंड Poco M2 Pro ये दोनों स्मार्टफोन के बीच स्पीड टेस्ट करना चाह रहा हूँ। रीस्टार्ट, Geekbench, ऐप, डिस्प्ले, इंटरनेट स्पीड सब कुछ ये पे हम टेस्ट करने वाले हैं। और इसके अंदर दिया गया MediaTek Helio G95 और इसके अंदर Snapdragon 720G। तो देखते हैं किसका परफॉर्मेंस ये पे हमें बेहतर देखने को मिल जाता है, तो वीडियो को देखते रहिए। तो फर्स्ट ये पे हम कर लेते हैं दोनों का रीस्टार्ट टेस्ट। बैकग्राउंड पे कोई भी एप्स, अच्छी तरीके का वोकल क्वालिटी हमें सुनने को मिल गया। वोकल के अंदर बहुत ही ज्यादा क्लियर क्रिस्टल साउंड यहाँ पे दे दिया। नेक्स्ट ये पे हम करने जा रहे हैं इसका साउंड रिकॉर्डिंग टेस्ट। इंटरनल जो माइक इसके अंदर दिया गया है, देखते हैं किस तरीके का साउंड ये रिकॉर्ड कर पाता है। एंड सेटिंग्स अगर मैं दिखाऊँ तो यहाँ पे स्टैंडर्ड, मीटिंग, इंटरव्यू तीनों सेटिंग्स हमें देखने को मिल जाता है और यहाँ पे हम स्टैंडर्ड पे रिकॉर्ड करने वाले हैं। तो ये जो साउंड क्वालिटी यहाँ पे आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड करूँ Realme 7 Pro स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से, तो आप समझ सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। एंड अगर आप चाहते हैं किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका कंपैरिजन वगैरह मैं करूँ, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है 960 लाइक, तो जल्दी से लाइक टारगेट को कर दो कंप्लीट। सेव एंड प्ले। तो ये जो साउंड क्वालिटी है पे आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड करूँ Realme 7 Pro स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से, तो आप समझ सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। एंड अगर आप चाहते हैं किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका कंपैरिजन वगैरह मैं करूँ, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है 960 लाइक, तो जल्दी से लाइक टारगेट को कर दो कंप्लीट। तो बहुत ही अच्छी तरीका क्लियर क्रिस्टल साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड कर पाता है। लास्ट में आपको बताता हूँ फाइनली ओवरऑल साउंड क्वालिटी हमें कैसा सुनने को मिल गया। तो अभी हम करने जा रहे कुछ अच्छी तरीका गाना टेस्ट, हिंदी सॉन्ग टेस्ट। देखते हैं अब कैसा धमाकेदार साउंड क्वालिटी हमें सुनने को मिलता है। शीशे काला है नक पाया काला,
तो फर्स्ट हमने किया था इसके अंदर लाउडनेस टेस्ट, बीट टेस्ट, जिसके अंदर बहुत अच्छी तरीके का लाउडनेस इसके अंदर हमें सुनने को मिल गया। बट जैसे मैंने कहा था 10% वॉल्यूम पे बहुत ही ज़्यादा कम था, 20% वॉल्यूम पे बहुत ही ज़्यादा कम था, 50% पे नॉर्मलाइज था, अच्छी तरीके का वॉल्यूम यहाँ पे आ रहा था, एंड 100% वॉल्यूम पे बहुत ही ज़्यादा लाउडनेस साउंड यहाँ पे हमें सुनने को मिल गया। नेक्स्ट हमने किया था यूट्यूब वीडियो टेस्ट, जिसके अंदर कोई मूवी वगैरह अगर आप देखते हो, कोई डायलॉग वगैरह सुनते हो, तो उसमें आपको कैसा वोकल क्वालिटी सुनने को मिल जाएगा। बहुत अच्छी तरीके का क्लियर क्रिस्टल साउंड इसके अंदर हमें सुनने को मिल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छी तरीके से लाउडनेस के साथ बहुत अच्छी तरीके का क्लियर क्रिस्टल साउंड ये प्रोड्यूस करता है यहाँ पे। नेक्स्ट हमने किया था साउंड रिकॉर्डिंग टेस्ट। मैं बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज्ड हो गया इसका साउंड रिकॉर्डिंग क्वालिटी देख के। बिल्कुल ही नॉइस वगैरह बिल्कुल ही गायब है, एंड बहुत अच्छी तरीके का क्लियर क्रिस्टल साउंड यहाँ पे हमें सुनने को मिलता है। अगर आप कोई सॉन्ग वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हो तो बहुत ही अच्छी तरीके से इसके अंदर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। बेस, ट्रिवल, वोकल वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके से ये रिकॉर्ड कर लेता है, एंड आउटपुट ऑसम क्वालिटी का आता है। नेक्स्ट एंड सबसे लास्ट हमने किया था बॉलीवुड सॉन्ग टेस्ट, जिसके अंदर एक लाउडनेस साउंड तो ऑब्वियसली हमें सुनने को मिल गया, उसके वजह से भी एक अच्छी तरीके का बेस यहाँ पे कंट्रोल करने की कोशिश किया। एक एनवायरमेंटल साउंड हमें सुनने को मिल गया। देखो रूम के अंदर अगर आप सुनते हो बहुत अच्छी तरीके का लाउडनेस यहाँ पे आपको सुनने को मिल जाएगा। ट्रिबल ऑब्वियसली थोड़ा सा ज़्यादा है, एंड बेस थोड़ा सा कम है, बट अच्छी तरीके का बैलेंस साउंड ये पे हमें सुनने को लगता है, बट स्लाइटली ट्रिबल ये पे थोड़ा सा ज़्यादा ही दिया गया है। एंड ये जो ट्रिबल ज़्यादा दिया गया है ये रिकॉर्डिंग के वक्त बिल्कुल ही हमें सुनने को नहीं मिलता है। एक अच्छी तरीके का आउटपुट हमें सुनने को मिल जाता है, बट कोई गाना वगैरह आप सुनते हो, हिंदी सॉन्ग वगैरह कुछ भी अगर आप सुनते हो, तो उसमें आपको ट्रिबल स्लाइटली ज़्यादा सुनने को मिल जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके का साउंड क्वालिटी पे आपको सुनने को मिलता है। अच्छी तरीके का लाउडनेस के साथ बेस, ट्रिबल, वोकल वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे मेंटेन कर लेता है, बट स्लाइटली जैसे मैंने कहा था ट्रिबल थोड़ा सा ज्यादा है, बट वो माइनर इशू है। अच्छी तरीके का लाउडनेस ये पे आपको सुनने को मिल जाएगा, धमाकेदार साउंड क्वालिटी पे आपको सुनने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। चलो इस वीडियो को दिल खोल कर दीजिए बड़ा सा लाइक, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल SB डिजिटल को। और मैं आपकी वजह मिलता हूं नेक्स्ट और एक जबरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।